हेलो फ्रेंड कैसे आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। सीएससी ज्ञान वाला चैनल में आप सबको स्वागत है। तो ये देखिए, ये जो हमने फ्लिपकार्ट से जो है वो ईयरबड्स जो है वो हमने परचेज किया है, जो कि आज हम इसको अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो चलिए हम आपको इसको अनबॉक्सिंग करके दिखाते हैं। ये देखिए, हमने जो है ईयरबड्स जो है वो फ्लिपकार्ट से हमने ऑनलाइन परचेज किया है। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। तो ये देखिए, कुछ इस तरह से बहुत ही प्यारा हमको नॉइज़ का है। ये देखिए, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ जो। तो चलिए हम इसको भी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या मिलता है हमको। तो इसको अनबॉक्सिंग कर जिसका मैं प्राइस आपको बता दूँ, ये 1309 रुपये का जो है हमने फ्लिपकार्ट से परचेस किया है। देखते हैं इसका रिज़ल्ट क्या होता है। ये देखिए, कुछ इस तरह से जो है इसकी पैकिंग जो है बहुत हार्ड हुई है। ये देखिए, ये हमारे बीच जो है वो अनबॉक्सिंग हो चुका है। ये देखिए, बहुत ही प्यारा जो है इसका पैकिंग जो है कितना कंफर्ट हुआ है। तो चलिए मैं इसको निकाल के दिखाता हूँ कि इसके साथ साथ हमको क्या क्या मिलने वाला है। तो ये देखिए, इसका पैकिंग देखिए कितनी लाजवाब है। ये देखिए, इसमें हमको मिलने वाला है इसका जो ईयरबड्स का जो है चार्जिंग है, और ये देखिए एयर टिप्स हमको मिल रहा है अलग से। और ये देखिए, एक हमको चार्जिंग केबल मिला है। तो चलिए हम इसको ओपन करके देखते हैं। ये देखिए, बहुत ही प्यारा, बहुत ही गजब का लुक है ये। और ये देखिए, मैं आपको बताऊंगा कि इसको चार्ज जो है वो पहले से हमको मिलता है। आपके सामने मैं खोल के दिखा रहा हूँ। ये देखिए, इसका लुक बहुत ही प्यारा है। ये देखिए, बहुत ही यूनिक है। तो चलिए मैं इसका साउंड क्वालिटी जो है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसका साउंड क्वालिटी वो क्या है, कैसे है। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।